Welcome to Live Wire Transmission. Now we will talk about agriculture. ناظرین ایگریکلچر کے ڈیکلائن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے چینل نے فیصلہ کیا کہ روزانہ اس کی بنیاد پہ اس کو ہم ایشو کو اٹھائیں گے کیونکہ ہماری 50% آبادی جو ہے ایگریکلچر پہ ڈیپینڈنٹ ہے اور وہاں پازیٹیو کے بجائے نگیٹیو گروتھ شروع ہو چکی ہے اینڈ اٹ از ہرٹنگ ایوری پرسن ان پاکستان چاہے وہ رورل ایریا میں رہتا ہو نہ رہتا ہو اس کے ریلیٹیو تو رہتے ہیں تو وہ پریشان تو شہر والے بھی پریشان ہیں اکثر ہم یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ گاؤں میں لوگوں کی سسٹینیبلٹی نہیں ہے لوگ اتنی آمدنی نہیں کر پا رہے کہ وہ آرام سے گاؤں میں رہ سکے تو وہ اٹھ کے بیچارے شہر آ جاتے ہیں تو گاؤں شہر والا کیا کرے کیا ان کو بھگا دے نہیں ان کو رکھتا ہے تو دیر از اے پرابلم ہیئر وی سی کہ ایگریکلچر میں بہت سارے ایشوز آ گئے ہیں جس کی وجہ سے لوگ اپنے گاؤں میں جو سکون سے رہتے تھے خوش تھے آج سے نہیں مہنجو دارو کے زمانے سے رہتے تھے یعنی 3-4 ہزار پہلے بھی وہاں پہ لوگ بڑے خوش رہتے تھے کوئی شہر کراچی کے نام کا نہیں تھا کوئی شہر حیدرآباد کا نہیں تھا لاڑکانہ کوئی نہیں تھا لیکن لوگ خوش تھے لیکن اب وہاں پہ زندہ رہنا مشکل ہو رہا ہے اس لیے لوگ شہروں کے طرف بھاگ رہے ہیں بڑی تیزی سے اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے محمود نواز شاہ صاحب کو جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں سندھ آبادگار بورڈ کے ایک بہت ہی امپورٹنٹ تنظیم ہے جو سندھ کے ایگریکلچر ایشوز کو اٹھاتی رہتی ہے اور ہم ان کو اکثر دعوت دیتے رہتے ہیں محمود صاحب ویلکم ٹو شو سر تھینک یو فار کمنگ in this traffic jam and everything all the way from Hyderabad. Sir, yeah, is it true that Pakistan agriculture has gone into reverse instead of going forward while other countries are going forward? جی ایک تو سب سے پہلی بات کہ شکریہ کہ بزنس پلس نے زراعت کو فوکس کیا ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ یہ 25 سال میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پچھلے سال زراعت نیگیٹو میں گئی ہے لیکن اگر آپ پچھلے 15 سال کا ڈیٹا دیکھیں گے اور اگر وہ گراف آپ پلاٹ کریں گے جی ڈی پی گروتھ ریٹ کا تو آپ کو پاکستان کا جی ڈی پی ایگریکلچر کا وہ 4.5-5% رہا تھا 2000 اور 2005-6 کے بعد اس کے بعد یہ 2.5% پہ آیا اور آخری سال ہم نے یہ دیکھا کہ یہ نیگیٹو ٹیریٹری میں چلا گیا یہ بات بتانا بھی ضروری ہے کہ ہماری پروڈکٹیویٹی لیولز اتنی کم ہیں کہ ہمارے پاس نیگیٹو جانا ایگریکلچر کا ہونا ہی نہیں چاہیے اس کو نہ 4.5 نہیں بلکہ اس کو 7-8% پہ گرو کرنا چاہیے اگر اپروپریٹ اسٹریٹجیز ان پلیس ہوں تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم اس طرح سے نہیں گرو کریں آخری بات یہ ہے کہ آپ نے انٹروڈکٹری ریمارکس میں کہا کہ دیہات کی اکانومی آج کل ہم نہیں بلکہ یہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹل ایجنسیز کہہ رہی ہیں انکلوڈنگ ورلڈ بینک اینڈ اسٹف کے زراعت جو ہے وہ بیسک انجن آف گروتھ ہے نہ صرف یہ کہ وہ دنیا میں پورسٹ آف دا پور کو سسٹین کرتا ہے بلکہ بہت ساری آپ کی شہر کی جو معیشت ہے وہ ڈائریکٹلی ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے پاکستان کی ایکسپورٹس ہوں رائس ایکسپورٹس ہوں یا ایون جیسے آپ کا موٹر سائیکلز ہیں موٹر سائیکلز کی 55% کنزمپشن رورل ایریاز میں ہوتی ہے جی جی بالکل تو ان اے سینس کہ اٹ از ناٹ اونلی دی رورل اکانومی دیٹ از افیکٹڈ بائی ایگریکلچر بٹ وی فیل دیٹ اٹ از دی اربن اکانومی وہ بھی بتا آپ کو گروتھ ہوگی تو موٹر سائیکل زیادہ بکے گی اسی طرح ٹریکٹر زیادہ بکیں گے اسی طرح اور جو انڈسٹریل اکوپمنٹس ہیں وہ زیادہ بکیں گے ایک تخمینہ اس کو اس طرح سے کہتے ہیں کہ ایگریکلچر میں اگر $1 بنتا ہے تو وہ تقریباً انٹو ملٹیپلائڈ بائی 15 ٹائمز اس کا امپیکٹ اس کی پوری معیشت کے اوپر اس کا پڑتا ہے ایٹ فارم گیٹ کے اوپر اگر گندم ہوتی ہے تو وہ پھر ٹرکنگ ہوتی ہے پھر وہ سٹور ہوتی ہے پھر اس کی ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے پھر کنزیومر کے پاس جاتی ہے پھر ایکسپورٹ ہوتی ہے تو اس میں جیسے چیزیں ایڈ اپ ہوتی جاتی ہیں تو اوور آل معیشت کے اوپر ویلیو ایڈڈ کا امپیکٹ ایگریکلچر کا بہت زیادہ ہے ایون ان امپلائمنٹ جنریشن جیسے کاٹن کو لے لیں کاٹن جب کاٹن صرف کاٹن اگر پروڈیوس ہو اور اس کو ایز اٹ از ہی ایکسپورٹ کر دیا جائے مثال کے طور پر کچھ بھی نہیں پھر آپ جننگ کریں گے اس کے بعد اس کو بیل بنائیں گے بیل سے پھر دھاگا بنے گا وہاں پہ ویلیو ایڈنگ ہوگی پھر کپڑا بنے گا کپڑے سے شرٹ بنیں گے ٹی شرٹ بنیں گے پینٹ بنے تو بہت بڑی ویلیو ایڈنگ وہی جو 10 روپے کا دھاگا تھا وہ آخر میں کئی ہزار کا دھاگا بن جاتا ہے تو وہ ظاہر ہے انڈسٹریز کو بھی امپیکٹ کر رہا ہے تو ایکچولی تو بیس تو ایگریکلچر ہی ہے سارا ہماری خاص طور سے آپ دیکھیں تو کاٹن از دی بیس اور وہاں بہت بڑی ڈکلائن دیکھی گئی محمود صاحب یہ کیا وجہ ہوئی کہ ایک دم 15 ہزار بیل سے ہم دم 10 لاکھ ملین بیل پہ آ گئے دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں پاکستان کا ایک خواب ہوا کرتا تھا کہ ہم کسی طریقے سے 15 ملین بیل کریں
हम यही 10-11 मिलियन बेल करते आए पाकिस्तान में। और हुआ ये कि जब बीटी कॉटन इंट्रोड्यूस हुई तो हमने 14.8 मिलियन बेल्स तक पाकिस्तान के अंदर प्रोड्यूस की हैं, ठीक है। और वो ऐसे ही लगा कि हमारा ख्वाब जो है पूरा हो गया, वो पूरा होने को चला है। लेकिन हुआ ये कि बाद में हमने उस डेवलपमेंट को छोड़ दिया। एग्रीकल्चर जो है ना जी, एक इट्स ए लिविंग थिंग विच कीप्स ऑन कंटिन्यूइंग। तो अगर उस वक्त एक अच्छा सीड आ गया था और अगर हमने उस सीड की डेवलपमेंट को जारी नहीं रखा तो हुआ ये कि एक तो हमारी यील्ड्स अफेक्ट कर गई, बहुत ज़्यादा पेस्ट इम्पैक्ट आने लगे। हमारे पास कोई नया सीड लास्ट 15 ईयर्स में कोई इस तरह से आया नहीं, एक बात। दूसरी बात, कुछ क्लाइमेट चेंज की वजह से कुछ ऐसी सूरत हाल हुई पंजाब और सिंध में कि क्रॉप इम्पैक्ट हुई। थर्डली, इंटरनेशनल प्राइसेस में डिक्लाइन आई और चैलेंज आया, तो वो सारे का सारा 101% इम्पैक्ट चला गया ग्रोवर्स के ऊपर। दुनिया में वो चाइना हो, वो हिंदुस्तान हो, कोई भी मुल्क देख लें जो कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री है, वो ऑन प्रायोरिटी बेसिस ये मेक श्योर करता है कि वेदर दैट बिजनेस इज मेकिंग सेंस, वेदर दैट बिजनेस इज वायबल फॉर द पीपल हु आर डूइंग इट। और उन्होंने जब उस चीज़ को रखा तो आप आज देखें कि पाकिस्तान बिकेम वन ऑफ द लार्जेस्ट इम्पोर्टर ऑफ कॉटन ऑफ फ्रॉम इंडिया। और अब बाघा बॉर्डर पे जाएं तो आपको सिर्फ पिछले सालों में अगर कोई चीज़ नज़र आती ज़रात की, एक तरफ टमाटर है तो दूसरी तरफ कॉटन है जो कि हम इंपोर्ट कर रहे थे। तो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, तो इन दो तीन चीज़ों ने ऐसा इंपैक्ट किया। और हमें 4-5 सालों से कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में कॉटन को सस्टेनेबल बनाया जाए। इन वजूहात की वजह से सस्टेनेबल नहीं है और सरकार को रिसर्च एंड डिवेलपमेंट, डिवेलपमेंट ऑफ न्यू सीड्स, उसके प्राइस सपोर्ट की तरफ देखने की बहुत शदीद ज़रूरत है। अगर नहीं देखेंगे तो ये होगा और ये आपने देखा कि ये चीज़ हमारे साथ हो गई। अच्छा, ये जो बीटी कॉटन है, ये एक कंपनी है मोनसांटो जी जनाब, उसका बड़ा जिक्र आता है कि वो बड़ी जेनेटिक इंजीनियरिंग कर करके अपनी चीज़ें डेवलप करता रहता है। राइस भी इससे डेवलप किया और कॉटन भी किया। तो ये कहा जाता है कि इंडिया ने उससे प्रॉपर लाइसेंस ले लिया। ऐसे ही है जैसे कि अगर आप माइक्रोसॉफ्ट का सॉफ्टवेयर चलाना चाह रहे हैं एक्सप्लोरर, तो आप पायरेटेड भी रेनबो वाला भी चला सकते और डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट से लेके भी चला सकते। दोनों में एक फ़र्क तो आएगा, पायरेटेड जो है वो चलेगा उसके बाद रुक जाएगा, उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ कहते हैं कि हमने कभी भी वो जो एक प्रॉपर फीस है उस पर्टिकुलर इन्वेंशन की, इनोवेशन की, कंटिन्यूस रिसर्च की, उसकी हमने पेमेंट नहीं की, जबकि इंडिया ने किया। अब वही डिफरेंस आ गया कि वही क्लाइमेट, वही सब कुछ, इंडिया में कॉटन के प्रोडक्शन में कमी नहीं आई, हमारे यहाँ कमी आ गई। देखिए, ड्यू टू सीड हमारे पास ये प्रोप्राइटरी लॉज कमज़ोर हैं विच डू नॉट इनकरेज रिसर्च एंड डेवलपमेंट। तो मैं अगर किसी चीज़ के पीछे 10 साल लगाऊँ और वो आप भी कल बेचना शुरू कर दें, और तो जाहिर सी बात है देर इज़ नो मोटिवेशन टू डू रिसर्च। आई थिंक मोनसांटो से हमने बात की है आखिरी 6-8 महीने में। उनका कहना यह है कि अगर हम बीज लेके आ जाते हैं तो हमने कहा आप अपनी वो कीमत में इनबिल्ट कर लें, वॉट एवर यू फील इज़। जैसे हम हाइब्रिड लेते हैं तो हाइब्रिड बड़े एक्सपेंसिव सीड्स होते हैं, वैसे भी हम जो लेते हैं, उनका कहना ये था कि अगर हम एक साल में तो जो करेंगे वो हमारा उसमें रेवेन्यूज़ में बिल्ट इन नहीं हो सकेगा और वो बीज चारों तरफ बिकना शुरू हो जाएगा, हर ट्रेडर के पास चला जाएगा। ना सिर्फ ये कि उसकी प्योरिटी इम्पैक्ट करेगी, पर हमारा जो जर्म प्लाज्म है बेसिकली थ्रू विच सपोज टू मेक मनी, वो हमारा चला जाएगा। तो हमें एक वन टाइम फीस देना ज़रूरी है। देखने की बात यह कि आया उसकी प्रोडक्शन में कुछ सवालात आए हैं मोनसांटो के सीड में, आया वो तो नहीं है। नाउ दैट कि ये हलाल और कॉशर है, दैट नीड्स टू बी डन बाय द गवर्नमेंट टू मेक श्योर दैट दैट सीड डज नॉट क्रिएट एनी इश्यूज फॉर द एनवायरनमेंट, फॉर द हेल्थ। और ये चीज़ें नहीं कर रही तो फिर हमें उन चीज़ों को इंट्रोड्यूस करने के लिए वो फीस ज़रूर दे के, और हमारे पास भी वो चीज़ उनको इंट्रोड्यूस करनी चाहिए। कुछ काम हम कर रहे हैं, कुछ काम सरकार को ये करना ज़रूर चाहिए अपने तौर पर। देखिए, ये जो हमारी शॉर्ट टर्म सोच है कि जी हम इतनी बड़ी डॉलर्स में फ़ीस ना दें और हम ऐसे ही चला लें काम, उसका तो नतीजा आपके सामने आ गया कि वो नहीं चला। अब इस टाइम यू आर राइट के टाइम इज़ कम कि वी पे द फीस व्हाट एवर इट इज़, एंड इफ़ वी कैन ग्रो 15 मिलियन टन बेल्स ऑफ कॉटन कंपेयर टू 10, दैट विल कंपनसेट इट विद इन नो टाइम। इसी तरह मैं कहूँगा कि राइस वगैरह में भी जो है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी लानी चाहिए, न सिर्फ यहाँ व्हीट पे भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी लानी चाहिए। IRR जो एक रिसर्च इंस्टीट्यूट था, उसने जब राइस ईरी राइस इंट्रोड्यूस किया तो आज देखिए कि उसकी कितनी बड़ी प्रोडक्शन खासतौर से सिंध में है,
अपर सिंध में देखा जाए, वो ना होता तो शायद हमारे पास इतनी राइस की प्रोडक्शन ही ना होती सिंध में। देखिए, हमारे पास एरी एक रेवोल्यूशन लेके आया, नॉर्मन बोरलॉग जब वीट इंट्रोड्यूस की उन्होंने तो वो रेवोल्यूशन लेके आया। उसके बाद इस दफ़ा सिंध में तो एटलीस्ट ये हो रहा है कि फॉर लास्ट 7-8 ईयर्स बहुत ज़्यादा हाइब्रिड राइस सिंध में आ गया विदाउट आइडेंटिफिकेशन, विदाउट प्रॉपर टेस्टिंग, और क्योंकि उनकी यील्ड अच्छी हुई तो सब ने ये चीज़ लगाना अपने पास शुरू कर दिए। लेकिन अब ग्रोवर्स में ये थ्रेट है कि यार ये हाइब्रिड जो है कल को हमें कोई नुकसान ना पहुंचा जाए। अब देखिए, ये काम सारा होता है रेगुलेटरी इन्वायरमेंट में, रेगुलेटरी जो हमारे पास इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट को ये काम करने का होता है कि ये जो बीज लग रहा है इसकी लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी क्या है, और जब इसकी ज़िंदगी पूरी होगी तो दूसरा सीड हमारे पास पाइपलाइन में कौन सा है। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जेबों में भर के आते हैं। जब फर्स्ट टाइम हमारे पास सीड आया था कॉटन का, तो वो भी ज़मींदार जेबों में भर के आए थे। पहले 3 साल कॉटन का जो बुलगार्ड सीड था ऑफ ऑस्ट्रेलिया, वो बैंड था पाकिस्तान में और लोगों ने वो इलीगल लगाया। जब वो चारों तरफ कामयाब हुआ तो लगाना शुरू हुआ। हमारे पास अनफॉर्चुनेटली जो भी हमारे R&D के डिपार्टमेंट्स हैं वो इतने फॉरवर्ड लुकिंग और उनमें कोई प्लानिंग और पाइपलाइन में कोई चीज़ रखी हुई नहीं होती। जब वो पाइपलाइन आपकी ख़त्म हो जाती है, एक चीज़ चल रही है तो चल रही है, जब वो ख़त्म हो गई तो आपके सामने इसी तरह से हार्ड रॉक आ गया जैसे आपके साथ कॉटन में ये एक फ़ौरन सूरत हाल डेवलप हो गई है। तो सेम गोज फॉर द राइस। हम इरी तो इंस्टीट्यूट है फिलीपींस में, फिर कालाशाह काकू है हमारे पास, बड़ा अच्छा इंस्टीट्यूट है। ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम इन चीज़ों को अपने पास पाइपलाइन में रखें। और इतनी मेजर हमारी इकॉनमी, लार्जेस्ट फूड एक्सपोर्ट आउट ऑफ पाकिस्तान इज़ राइस, और सिंध का राइस इज़ 95% एक्सपोर्टेड। तो दुनिया में ना सिर्फ ये कि आप क्या चीज़ बना रहे हैं, उसकी कंज्यूमर में किस तरह इसकी रिक्वायरमेंट है, कंज्यूमर डिमांड किस तरह से है, उसमें कोई सेफ्टी और हाइजीन के तो इश्यूज़ नहीं आ रहे, उनकी तरफ अनफॉर्चुनेटली कोई देख नहीं रहा। मोहम्मद साहब, एक वाक़ याद आ गया आपके इरी राइस पर। मैं एक दफ़ा नाइजेरिया गया तो वहाँ हमारे कौंसलेट गया था काम से किसी एम्बेसी, तो वहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग जुलूस निकाल के आए हुए थे पाकिस्तान एम्बेसी के सामने और कह रहे थे कि इरी राइस को आने दो, क्योंकि हमने किसी वजह से रोक लिया था। तो मुझे वो सिंध और नौकोट और जैकबाबाद के शहर याद आना शुरू हुए जहाँ ये बड़ी तादाद में पैदा होता है। तो दुनिया हमारे राइस के लिए तड़पती है, ना मिले तो भूखे मर जाएँ लोग, और हम उसको इतना निगलेक्ट करते हैं, विच इज़ अ वेरी शेमफुल थिंग। और इरी राइस को लोग यहाँ बड़ा नीचा समझ के नहीं खाते, बासमती के तरफ ज़्यादा ध्यान है, लेकिन यकीन मानिए इरी राइस की इतनी डिमांड पूरे दुनिया में, फिलीपींस से लेके नाइजीरिया। देखिए, दुनिया में जो स्टेपल कमोडिटी है ना जी, वो राइस है जी, इट्स नॉट वीट। पाकिस्तान में इट्स वीट, हम लोग समझते वीट है, हम समझते हमारी अपनी सोच है। और हमारे पास राइस, हमारे पास देहात में समा उसको नॉट प्रिफर्ड फूड समझा जाता है। उसको कोई इरी खा रहा तो वो लोअर तबका का हो गया। जी हाँ, तो बासमती खा रहा तो सही है या रोटी खा रहा है, एब्सोल्युटली, व्हिच इज स्ट्रेंज थिंग, व्हिच इज फिलीपींस चले जाएं, आपकी बड़ी डिमांड है, आपकी राइस की बड़ी डिमांड है जनाब। और इरी ही जो है वो नॉर्मली खाया जाता है, बासमती तो थोड़े लोग खाते हैं। तो ये देखिए, अल्लाह ने हमें इतना कुछ दिया हुआ है, ये गंदकोट वगैरह जाएँ तो ऐसा लगता है कि चावल ही चावल पड़ा हुआ है। ऑल्दो देयर इज़ नो प्रॉपर स्टोरेज, बड़ा ज़ाया होता है हर साल, मेरे ख्याल में ज़ाया होता है। जैकबाबाद का मुझे याद है, बम्पर क्रॉप हुआ, रोडों पे पड़ा हुआ था, सारा सड़ गया, ज़ाया हो गया। राइस तो जी देखें प्राइवेट सेक्टर हैंडल करता है, चलें सरकार उसकी तरफ तवज्जो नहीं देती, लेकिन हमारा तो कहना ही है कि गंदम जो हमारा स्टेपल फूड है उसका मोर देन 25% हम अपने पास स्टोर नहीं कर सकते। और अफसोस की बात यह है कि अगर हम कराची में बैठे हैं, आप अभी नॉर्दर्न बाईपास पे जाके देखें तो मेरे ख्याल में 70-80 हज़ार टन की एक फैसिलिटी है जो आखिरी 20 साल से 80% काम हुआ हुआ है फॉरेन डोनर्स का, और 20% की वजह से वो हम ना कंप्लीट कर रहे हैं, इतनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन के ऊपर है कि अब लोगों ने उसके ऊपर कब्जा करना शुरू कर दिया, नॉर्दर्न बाईपास के ऊपर ये है। हमने तो सरकार को कहा कि भाई अगर आपसे 20% नहीं खर्च हो रहा है और कंप्लीट करें, आप प्राइवेट सेक्टर को फ्री में दे दें, उसको किसी टर्म्स और पे दे दें, 5-7 साल के ऊपर वो खर्चा भी करे चलाए भी, तो एट द एंड ऑफ द डे इट इज़ द सर्विस टू द इकॉनमी। ये अब भी इस वक्त वेस्ट हो रहा है, कल को ये कब्जा हो जाएगा। तो दीज आर काइंड ऑफ स्ट्रैटेजीज। और आफ्टर 18th अमेंडमेंट आई थिंक ये रियलाइजेशन प्रोविंसेस में, मेरी राय में, आई माइट बी टोटली रॉन्ग, उन्होंने अभी तक फुली रियलाइज़ नहीं किया कि व्हाट आर दे अप टू। और एग्रीकल्चर बीइंग अ वेरी वास्ट फील्ड, दे हैवन टेकन अप एज दे शुड बी टेकन अप। तो 18th अमेंडमेंट लेके आपने, आप बड़े खुश हो गए कि आपने अपने हकूक की जंग जीत ली है, लेकिन आप अपने हकूक की जंग तब तक नहीं जीत सकते जब तक उस सेक्टर को आप प्रॉपरली हैंडल करके वो ना बनाए। आज तक हमारे पास सिंध में जो एग्रीकल्चर पॉलिसी होती है, डॉक्यूमेंट ही हो,
लेकिन वो डॉक्यूमेंट भी हमारे पास इस वक्त मौजूद नहीं है कि हमारे पास सरप्लस के अगले 5 साल में अपनी ज़रात को किस तरह देख रहे हैं, अगले 7 साल में हम किस तरह देख रहे हैं, क्या हम कॉटन को इनकरेज करना चाहते हैं, हम शुगर केन को लिमिट करना चाहते हैं क्योंकि ये पानी ज़्यादा कंज्यूम करता है, सारा साल खड़ा रहता है, हमारे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी अवेलेबल शुगर केन के डबल्ड है, और थिंग्स ऑफ दैट सॉर्ट। दीज आर सम थिंग्स विच गवर्नमेंट नीड्स टू थिंक, ब्रेनस्टॉर्म, पुट इट ऑन पेपर एंड डिवाइस अ स्ट्रैटेजी कि हम उन चीज़ों को इनकरेज करें जिनकी ज़रूरत है और उनकी हैंड होल्डिंग करें, और जिनकी ज़रूरत नहीं है उनको पॉलिसी में हम डिस्करेज करें। अनफॉर्चुनेटली नथिंग ऑफ दिस सॉर्ट इज़ हैपनिंग, इसलिए आपको इस तरह से हमारी मईशत में जर्क्स नज़र आते हैं। कभी बड़ा अच्छा साल हो गया तो वाहवा मैंने ले ली, और अगर अच्छा नहीं हुआ तो मैंने फिर बुराई आपके नाम कर दी किसी और के नाम। इवन दो बात सारी ये है कि वी हैवन डन एनीथिंग अबाउट इट, इट इज़ ऑल फ्री जा रहा है, अच्छा हो गया, वेरी गुड। आप सिंधाबादगार को कर रहे हैं, इसलिए हम इस भी फोकस करते हैं कि जितनी बड़ी तादाद में ईरी राइस ज़ाया हो जाता है हमारे नॉर्दर्न सिंध में, जितनी बड़ी तादाद में हमारे ये गंदम ज़ाया हो जाता है, सिर्फ इसी को अगर बचा लिया जाए तो आपको बहुत बड़ी इकॉनमी में इम्प्रूवमेंट आ सकती है। आपने अभी स्टोरेज की बात की, व्हाट्स अ बिग डील इन दैट, इज़ इट ए रॉकेट साइंस कि आपको साइलोज बनाने हैं जो कि स्टील के हों, जहाँ फ्यूमिगेशन हो और 4-5 साल तक आपका गंदम ज़ाया ना हो। 27 मिलियन में से कहते हैं कि 5 मिलियन गंदम हमारा ज़ाया हो जाता है। ये बात अगर आप अफ्रीका के किसी टीवी स्टेशन पे या किसी रोड पे खड़े होकर बोलेंगे तो लोग हंस हंस के पागल हो जाएंगे, क्योंकि उन मुल्कों में टोटल प्रोडक्शन ही 5 मिलियन की होती है। 5 मिलियन राइस इज़ द टोटल प्रोडक्शन ऑफ मेनी कंट्रीज इन अफ्रीका एंड वी आर स्पॉइलिंग इट जस्ट बिकॉज वी डोंट हैव साइलोस। हाँ, इट्स नॉट ओनली दैट, अगर आप पाकिस्तान के जो सरकारी सुनेंगे फैक्ट्स एंड फिगर्स तो वो नंबर्स कुछ इस तरह से हैं कि 30-35% हम जनरली लूज करते हैं। मे दोज बी कमोडिटीज, मे देज दैट बी हॉर्टिकल्चर की प्रोडक्ट्स हो हमारे पास, ड्यू टू सो मेनी रीजन्स एंड वन ऑफ देम इन वीट बींग कि हमारे पास उसके प्रॉपर प्री पोस्ट हार्वेस्ट तरीक़ेकार और फिर उसको रखने का आपको कोई नज़र नहीं आएगा। एक आपने अजीब बात विटनेस की होगी एंड वी कीप ऑन सेइंग इट ऑन डिफरेंट फोरम्स इज कि आपके पास ख़रीदारी का टारगेट तो होता है कि आप इतना ख़रीदते हैं, लेकिन आप कभी भी क्लोजिंग डेट पे ये नहीं बताते कि आपने अगर 12 मिलियन टन गंदम ख़रीदी तो कितनी आप उसको सप्लाई चेन में लेके आए, कितनी आपके पास ख़राब हुई। प्रिसाइस रीज़न आप उसको मुबहम, उसको कन्फ्यूजन में रखना चाहते हैं ड्यू टू वेस्टेड इंटरेस्ट, और हम चाहते हैं कि वहाँ पर ट्रांसपेरेंसी क्रिएट होना बहुत ज़रूरी है। घर में 30-40% तो आराम से ज़्यादा हो जाता है। आई वुड प्रपोज कि कुछ ना हो तो सिंध के जो गरीब किसान बेचारे ये मुश्किल से पैदा करते हैं, कुछ ना करो तो यार दुनिया अफ्रीका वाले में खैरात भी भेज दो ईरी और ये गंदम, नो पैसा, चलो अल्लाह वास्ते ही सही, तो ये ज़ाया तो ना हो ना। देखिए दुनिया अगर आपके पास स्टोरेज नहीं है जी हाँ, और आपका कोई ख़रीदार भी नहीं है, भेज दें अल्लाह वास्ते गरीब मुल्कों में, दुआ तो मिलेगी कम से कम। देखिए हम मेरे ख्याल में सर ये चीज़ अमेरिका करता था एक ज़माने में जी हाँ, जब उसके पास बहुत ज़्यादा सरप्लस वीट होता था तो एक PL 1480 आपको याद होगा प्रोग्राम था अमेरिका और पाकिस्तान का हाथ मिला हुआ, उसमें वो आपको राइस फ्री दे गंदम फ्री भेज देता था, तो व्हाई डोंट वी डू दैट। मैं आपको बताऊं क्या करते थे सिंध के तरफ से जाए सिंध गवर्नमेंट, मैं आपको बताऊं क्या करते थे, वीट टू अल्जीरिया एंड ऑल दोस कंट्रीज अमेरिका में टू सपोर्ट देयर एग्रीकल्चर, वहाँ पे गंदम खरीदी जाती थी और विदाउट डेस्टिनेशन उस जहाज़ों के ऊपर रखी जाती थी और वो जहाज़ चलना शुरू हो जाते थे, अगर जहाँ पे जिधर ज़रूरत पड़ी तो वो गंदम वहाँ ऑफलोड की जाती थी, वरना ऐसे पानी में आए कि वो समंदरों में भी फेंकी। मैं भी ये कह रहा हूँ यहाँ से निकालो जो अफ्रीकन कंट्री का है कि फ्रेट देने के लिए हम तैयार है उसको उतार दो वहाँ। हमारी तो जी सितम ज़रीफ़ी ये है कि हमने 2015 में नॉट वेरी फार अपनी गंदम सरप्लस होते हुए मल्डोवा से और ईस्टर्न कंट्रीज से जिसमें डिजीज़ था पाकिस्तान के क्वारंटीन के कानून को बाईपास करके हमने इम्पोर्ट की, और वो सिंध में क्योंकि कराची इज़ राइट ऑन द पॉट तो वो गंदम जो लोअर क्वालिटी की गंदम थी अपनी गंदम होते हुए भी वो बिक ना सकी, वो हमने इम्पोर्ट की, न जाने क्यों इम्पोर्ट की, और वो अपने आपने अपने कंज्यूमर्स को वो चीज़ खिलाई। और ये मैं बात आपको स्टोनेज की नहीं बता रहा, अभी की बात है, 2015 की बात कर रहा हूँ और फोरम पे बात कर रहा हूँ। इफ देयर इज एनीथिंग अगेंस्ट दिस प्लीज करेक्ट मी, आई विल बी मोर देन हैप्पी टू से इट। लेकिन इस तरह की चीज़ें मजाक हमारे साथ जो हो रहे हैं कि सोचने समझने से बात दूर है। महबूब साहब, आई एम श्योर यू आर क्लोज टू आवर CM ऑल्सो, इज़ ए यंग डायनेमिक पर्सन, आई होप कि ही इज़ लिसनिंग टू अस। मुराद साहब, सिंध जो है
मदर ऑफ ऑल सिविलाइजेशन कहा जाता है, मैंने जो डायरेक्ट कि हम बासी हैं, तो अगर आपसे कुछ नहीं होता तो ये जो सरप्लस हमारे पास ईडी है और वीट है, इसको एक प्लीज़ खैरात में बांट दें, लेकिन इस तरह से ज़ाया ना करें। उससे ऑटोमेटिकली सपोर्ट प्राइस आ जाएगी, जब ये सप्लाई निकल जाएगा कम से कम फ्रेट दें, ले जाएं लोग। और प्लीज़ डिवाइज़ अ पॉलिसी, गेट द जेन्युइन सीड फॉर कॉटन, जेन्युइन हाई ग्रेड लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फॉर राइस, ईडी का ख़ास तौर से। और यहाँ पर एग्रीकल्चर की तरफ ध्यान दें जनाब, एग्रीकल्चर हम जो डायरों के बासी हैं, हमारा बेस हमेशा से एग्रीकल्चर रहा, इंडस्ट्री वाला तो थी नहीं, तो प्लीज़ इस तरफ तवज्जो दें। आपसे बड़ी उम्मीदें हैं, शाह साहब ने जो बातें कही हैं बड़ी वैलिड हैं, इस पर गौर कीजिएगा। डोंट टेक इट एडवर्सली, ही इज़ टेलिंग यू इन गुड फेथ। नाज़रीन, इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ, खुदा हाफ़िज़।